सच्चाई देखनी है तो हजरत अबू बकर को देखो, हुकूमत देखनी है तो हजरत उमर की देखो, सखावत देखनी है तो हजरत उस्मान की देखो, बहादुरी देखनी है तो हजरत अली को देखो, जंगे देखनी है तो हजरत खालिद बिन वलीद को देखो, जवानी देखनी है तो इमाम हसन को देखो, शहादत देखनी है तो इमाम हुसैन को देखो, प्याज क्या होती है ये हजरत अब्बास से पूछो, फतह क्या होती है ये हजरत साद इब्न अबी वक्कास से पूछो, जाबाजी क्या होती है हजरत हमजा से पूछो, फिलिस्तीन क्या है ये सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से पूछो, औरत की इज्जत क्या होती है सुल्तान मोहम्मद बिन कासिम से पूछो, यूरोप की सरजमीन कैसी ये तारिक बिन जियाद से पूछो, कुश्तुनतुनिया क्या है ये सुल्तान महमद से पूछो, और मुसलमान कौन है ये उनकी तारीख से पूछो। हमें हमारी तारीख पर फख्र है। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने हमें ऐसे बहादुर, ऐसे जाबाज और ऐसे आलिम लोग अता किए हैं कि जिन पर आज हम फख्र कर पा रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं, इस्लाम में ऐसे हज़ारों लोग भरे पड़े हैं। अल्लाह हमें भी हमारे